मैं आपको दिखाऊंगा कि आपकी जिंदगी की सबसे तेज छींक कैसे आती है। और मैं आपको दिखाऊंगा कि आपकी जिंदगी की सबसे तेज छींक कैसे आती है। एक छींक 100 मील प्रति घंटा से भी तेज जा सकती है। यह रफ्तार ज्यादातर रोलर कोस्टर से भी तेज है। और यहाँ पर ट्विस्ट है, एक छींक में 100,000 छोटे छोटे बूंदे हवा में उड़ सकती है। तो हाँ, मुंह ढकना बहुत जरूरी है, पर एक चैलेंज है। अपनी आंखें खुली रखकर छींकने की कोशिश करें। यह लगभग असंभव है। क्यों? अपने जवाब कमेंट्स में डालें। कमेंट करें और सब्सक्राइब करें और भी धमाकेदार फैक्ट्स के लिए। जिज्ञासु रहें, छींक मुक्त रहें और अगले वीडियो में मिलते हैं। आछू, अरे मुझे जाना होगा।